नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन वर्ल्ड चैनल में आप सब दोस्तों का दिल से स्वागत है। दोस्तों, मैं दीपक कुमार आज लेकर हूँ मॉन्टेर एलसी जो टैबलेट के बारे में। दोस्तों, इस टैबलेट को कौन कौन बीमारी में यूज किया जाता है इसकी मैं पूरी जानकारी दूंगा। इससे पहले अगर मेरे चैनल पर आप नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी तरह जो मैं कंटेंट लाता रहता हूँ। दोस्तों बात करते हैं मॉन्टेर एलसी जो कंपनी की। दोस्तों, ये सिप्ला कंपनी प्रोडक्शन करती है, जो कि एक इंडिया की बेहतरीन कंपनी में गिना जाता है। दोस्तों बात करें इसका जो प्राइस की, इसका जो 278 इसका जो प्राइस रखा गया है, जो कि किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको आसानी से मिल सकती है। दोस्तों बात करते हैं इसका कंपोजिशन की। मोंटालुकेट सोडियम एंड लिबोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड इसमें जो दिया गया है। दोस्तों जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं, इसमें जो 15 टैबलेट कंपनी ने दी है। दोस्तों बात करते हैं इसका जो लाभ के बारे में। दोस्तों ये कौन कौन जो बीमारी में यूज किया जाता है। दोस्तों एक एंटी एलर्जी टैबलेट है। जैसे कि दोस्तों आपका छींक हो गया, जैसे कि नाक बहना, नाक जो परेशान करती है, लाल हो जाती है नाक, आँख में खुजली आना जैसी समस्या में, ज़्यादा सर्दी लग रही है आपको, छींक हो रही है, दिन भर लगातार छींक आ रही है, इसमें यूज किया जाता है। दोस्तों इसके अलावा दोस्तों इसका जो एलर्जी जैसी समस्या, जैसे कि अगर किसी को धूल वगैरह में एलर्जी है, जैसे कि छींक आती है, तो इसे यूज किया जाता है। इसके अलावा अगर शरीर में किसी तरह की खुजली हो रही है तो इसे आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों ये जो 18 साल से ऊपर के बच्चे को एडल्ट्स को दे सकते हैं। दोस्तों मौसम जब चेंज होती है, जिसके कारण से एलर्जी की समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर आपका मौसम सर्दी हो तो ज़्यादा देखने को मिलती है। बारिश और सर्दी के मौसम में जैसे कि एलर्जी समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है, जिसके कारण से सर्दी, जुकाम, खांसी जैसी समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। तो आप इस टैबलेट को ज़रूर ले सकते हैं। दोस्तों इसका जो छोटे बच्चे के लिए सिरप बनाए गए हैं, आप बच्चे को सिरप भी दे सकते हैं। दोस्तों इस जो टैबलेट को देने से पहले अपने ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें, क्योंकि जो हर रोगी के डिजीज़ अलग अलग होती है। दोस्तों इसलिए दोस्तों मेरी सलाह से अपने डॉक्टर को दिखा के इस टैबलेट को ज़रूर लेना चाहिए। बात करते हैं दोस्तों इसका डोज की, जो कितने टाइम पे कितना टैबलेट लिया जाता है। दोस्तों ये 24 घंटे में एक टैबलेट ले सकते हैं। दोस्तों इस टैबलेट को जो लेने के टाइम शाम के वक्त ले सकते हैं। दोस्तों शाम के वक्त लेने से इस टैबलेट को बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। इसके अलावा अगर रात को आप खाने से पहले इसे ले सकते हैं। दोस्तों इस टैबलेट को लेने से थोड़ा आपको नींद जैसी महसूस हो सकती है। इसका जो कोई जो रिएक्शन आपका शरीर में देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों इसका साइड इफेक्ट्स की बात करें, जी मिचलाना, उल्टी जैसी महसूस होना, कब्ज जैसी समस्या, साधारण जैसी समस्या आपको देखने को मिलती है, पर दोस्तों ये 99% चांस कम होती है। दोस्तों इसी तरह जो मैं कंटेंट बनाता रहता हूँ। अगर आपको इस वीडियो से कुछ नॉलेज मिला है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक, शेयर एंड बेल आइकन को प्रेस जरूर करें। दोस्तों और एक रिक्वेस्ट है, इसी तरह जो मेरा चैनल पर बहुत सारी जो वीडियो का रिव्यू पड़ा है, आप जरूर देखें, आपको बहुत सारी जो जानकारी मिलेगी। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।